जी गाइस, आप सोच रहे हैं कि कल ब्लॉग नहीं आए। कल इसलिए नहीं आए, हमारे घर मेहमान आए हुए थे। अभी हम बाइक से आए हैं, आते ही बैठेंगे। अभी थोड़ी देर तक जाएंगे हम शवामे वगैरह लेने। अभी ऐसे ही चलाया है, थोड़ा सा मसला हो रहा है, वो देख रहे भाई कर लेते हैं। अभी थोड़ी देर तक बाइक जाएंगे, फिर आपको दिखाएंगे। A few moments. आप वाइड शवामे लेने चले जाओ। मैंने लेना है क्या सामान ले लो। स्वाद में ले ले बोल मन्ने कर की लेना फिर दस की मनिया कर ला स्वाद में की बजानी की ला मैंने कुछ नहीं पता भाई जो मर्जी है लेना तू है सी आया रख दे हम जा रहे हैं अब कौन सी पहले नहीं वो आंटी ने वो आंटी ने सैसे तेरा हाँ भाई कौन सी मतलब ये बूम करते हैं खत्म 1 2 3 हमने खा लिया वगैरह। अब हम सोने लगे हैं। उम्मीद करते हैं आप लोगों को ब्लॉग पसंद आया होगा। लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलना।